पक्षी यानी कि जिनके पंख होते हैं। कुछ पक्षी उड़ पाते हैं, कुछ नहीं उड़ पाते। एक चिड़िया अनेक चिड़ैया। तो चलिए शुरू करते हैं। मुर्गा, जिसे हम इंग्लिश में कॉक कहते हैं। कौवा, जिसे इंग्लिश में हम क्रो कहते हैं। बतख, जिसे इंग्लिश में हम डक कहते हैं। गरुड़, जिसे इंग्लिश में हम ईगल कहते हैं। हंस, जिसे इंग्लिश में हम स्वान कहते हैं। उल्लू, से इंग्लिश में हम आउल कहते हैं। चील, इसे इंग्लिश में हम काइट कहते हैं। तोता, इसे इंग्लिश में हम पैरट कहते हैं। कबूतर, इसे इंग्लिश में हम पीजन कहते हैं। मोर, इसे इंग्लिश में हम पीकॉक कहते हैं। रामचिरैया, इसे इंग्लिश में हम किंगफिशर बर्ड कहते हैं। गौरैया चिड़िया, इसे इंग्लिश में हम स्पैरो बोलते हैं। शुतुरमुर्ग, इसे इंग्लिश में हम ऑस्ट्रिच बोलते हैं। पेंगुइन, बटेर, इसे इंग्लिश में हम क्वेल कहते हैं। मैना, इसे इंग्लिश में हम स्टार्लिंग बोलते हैं। कोयल, इसे इंग्लिश में हम कुकू बोलते हैं। बगुला, इसे इंग्लिश में हम स्टॉर्क बोलते हैं। तीतर, इसे इंग्लिश में हम पार्ट्रिज बोलते हैं। राजहंस, इसे इंग्लिश में हम फ्लेमिंगो बर्ड बोलते हैं। गिद्ध, इसे इंग्लिश में हम वल्चर बोलते हैं।